सर्दी के मौसम में सरसों का साग नहीं खाया तो फिर क्या खाया। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कुकिंग किचन टीवी। आज मैं बनाने जा रही हूँ सरसों का साग बिल्कुल नए अंदाज में। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सरसों को हम अच्छे से 3-4 बार वॉश कर लेंगे। सरसों के पत्तों को डंडे से तोड़ के अलग निकाल लेंगे। इसमें मैंने 400 ग्राम सरसों लिया है और 150-100 ग्राम के लगभग मैंने इसमें पालक लिया है। इसमें मैंने 1 कटोरी चने का दाल का यूज किया है। चने की दाल को मैंने 1 घंटे के लिए भिगा कर रखा था। अब इसमें 1 कटोरी पानी डालेंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे ऊपर से। दोस्तों, हम सब्जी को काट के भी डाल सकते हैं, बट इसकी पत्तियां छोटी थी इसलिए मैंने कुकर में ऐसे ही इसको डाल दिया है। अब इसको हम मीडियम फ्लेम में 2 सीटी आने तक पकाएंगे। सरसों की सब्जी को हम खाली सरसों के पत्तों से भी बना सकते हैं, बट सरसों की सब्जी में अगर हम थोड़ा सा पालक और चने की दाल का यूज़ करें तो इसका टेस्ट दोगुना हो जाता है। सब्जी को ठंडी होने देते हैं, तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। हमने इसमें 3-4 हरे मिर्चे लिए हैं, अदरक का टुकड़ा लिया है 1 और 3 टमाटर लिए हैं। जल्दी से इसको मिक्सी में पीस के पेस्ट बना लेंगे। इसमें हम आधा कटोरी मक्के का आटा भी डालेंगे, जिसको हम थोड़ा सा भून लेंगे 2-3 मिनट, अच्छी खुशबू जब तक ना आए। इससे सरसों की सब्जी का टेस्ट बहुत ही टेस्टी लगता है। एक कढ़ाई में हमने तेल गरम करने के लिए रख दिया है और ये तेल गरम हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम हींग, जीरा आधा छोटा चम्मच, हल्दी 1 छोटा चम्मच, खड़ा धनिया 2 चुटकी। अब डालेंगे इसमें टमाटर, अदरक और मिर्चा का पेस्ट और थोड़ा देर इसको भूनेंगे अच्छे से। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच जीरा पाउडर, धनिया पाउडर 1 चम्मच। 2-3 मिनट इसको अच्छे से चला लेंगे वरना मसाला जल जाएगा। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच लाल मिर्चा पाउडर और मसालों को तब तक भूनेंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़ने लगे। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच नमक स्वाद के अनुसार। मसाला हमारा रेडी हो चुका है। अब इसमें डालेंगे हम सब्जी, जिसको हमने मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है। इसको ज़्यादा पतला हमको नहीं पीसना है, ये देखिए इस टाइप से। गैस का फ्लेम हमें इसमें लो रखना है। अब इसमें डालेंगे भुना हुआ मक्के का आटा। बिना भुने हुए भी मक्के का आटा हम इसमें डाल सकते हैं, बट भून के डालने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मक्के के आटे को हम सब्जी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसमें 1 कटोरी गर्म पानी डालेंगे। आप पानी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब सब्जी को हम 6-7 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। अगर हम इसको ढकेंगे नहीं तो इसके छींटे ऊपर आने लगते हैं, गिरने लगते हैं बाहर, तो आप इसको ढक के ज़रूर रखें और बीच में चलाते रहें। ये देखिए सब्जी हमारी बन के रेडी हो चुकी है। अब इसमें हम धनिया डाल देंगे। दोस्तों, सर्दी के मौसम में मक्के की रोटी के साथ सरसों का साग मिल जाए तो फिर खाने के क्या कहने। सरसों का साग पौष्टिक होने के साथ साथ हमारे शरीर को भी गर्माहट देता है। तो आप लोग भी सरसों के साग की रेसिपी इस प्रकार से ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक बार आप इस प्रकार से अगर सरसों का साग बनाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में और आपका बार बार बनाने का मन करेगा। तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।